टुडे क्लास इज बॉडी साउंड। आज मैं आपको बॉडी साउंड से रिलेटेड सारी वर्ड मीनिंग बताऊंगी। आज आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी। जो भी वर्ड होते हैं हमें बहुत कन्फ्यूजन रहता है, इसको क्या बोलेंगे उसको क्या बोलेंगे, तो आज क्लास बहुत ध्यान रखिएगा, बहुत छोटे से टाइम पे सब क्लियर कर देंगे। हम HUM, हम इस होगा गुनगुनाना। स्नीज मीन छींकना। हिकअप हिचकी आना। बर और बेल्च डकार मारना। यान जमाई लेना। स्नोर खर्राटे लेना। चैटर दांत किटकिटाना। सॉब सिसकना। गिगल ही करके हंसना। पैंट या गैस मीन्स हाफना। स्नीफ सूंघना। विस्पर फुसफुसाना। स्नैप फिंगर चुटकी बजाना। क्रैक नकल्स उंगली चटकाना। रंबल गड़गड़ाना। ग्रॉन कराहना। कफ खांसना। साइन आह भरना। स्लर्प चुस्की लेते हुए पीना, यानी घुट घुट के जब हम पीते हैं, घुट घुट के पानी पीते हैं वो। गार्गल गरारे करना। क्लैप ताली बजाना। विसल सीटी बजाना। ब्लो मीन्स फूंक मारना। अगर आपको लग रहा है कोई साउंड ऐसा हो जो छूट गया, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करना ना भूलें। आई विल गिव माई बेस्ट। थैंक यू सो मच फॉर लिसनिंग एंड वॉचिंग टू मी।